ये मोटर जलने के बाद वापसी इसको इंस्टॉल कर रहे हैं। है ये वापसी इसी तरह जो लगा के इसको वेल्ड कर दें और इसके जो कनेक्शन है ये डेल्टा पे किए हुए हैं ये देखें वी वन और वी टू ये एक लूप है लाख है जैसे इसको हल्का से ऐसे घुमाएंगे ये लाख इसमें फंस जाता है आजमी सेफ्टी का खास ख्याल रखना है स्टार्ट दिए देखें ऑटो पे स्टार्ट हो गया और ऑटो पे बंद भी ये मोटर जलने के बाद वापसी इसको इंस्टॉल कर रहे हैं चालीस एच की मोटर है और हमारे पास ऐसा कुछ सामान नहीं है जिसकी मदद से हम इसको लेटाएँ ख़ाली हाथ की मदद से एहतियात के साथ इसकी जो सेटिंग है वो कर रहे हैं और इसी तरह मोटर को फुटेशन के ऊपर रख दिया है अब हाथ की मदद से ही उसको सीधा कर रहे हैं सीधा करके इसको दबाएंगे और इसकी जो आगे कोबलन है उसके अंदर इसको फिट करेंगे देखें गैप आ रहा है जब इसको सीधा करके पीछे से धक्का देंगे खींचेंगे तो ये बिल्कुल उसके साथ फिट हो जाएगी ये देखें ये फिट हो चुकी है और इसी तरह इसके जो नीचे बोल्ट हैं फुडिशन के वो अपने लेवल पे लेके आने और साथ ही ये बताता चलूँ कि मोटर निकलने का रास्ता नहीं था साइड पे जगह तंग थी तो इसका जो कंट्रोल पैनल है वो उसकी जो फुडिशन है वो काट के हमने इसको साइड पर रख दिया था ये देखें काट के साइड पर रखा हुआ है और इसी तरह इसके पीछे से मोटर निकाली थी ये मोटर वापसी लगाने के बाद फिर इसका जो पैनल बोर्ड है ये वापसी इसी तरह जो लगा के इसको वेल्ड कर देंगे तो फुडिशन के जो बोल्ट वगैरह हैं वो भी हमने टाइट कर दिए हैं बोल्ट वगैरह टाइट करने से पहले इसकी जो लाइनमेंट है वो लाजमी चेक कर लेनी है कि हर चीज़ से लाइन बराबर है या आगे पीछे तो नहीं है इसकी ये जो बैटरी है ये ख़राब हो चुकी है और इसके लिए नई बैटरी लेके आए हैं जो ये पड़ी है चेंज करनी है उसके बाद इसके अंदर डीजल है जो इस इंजन में डालना है और ये जो जौकी मोटर ये भी ख़राब हो चुकी थी इसको भी रिपेयर करके लाए हैं ये इंस्टॉल की है ये वीडियो बनाने से पहले इंस्टॉल कर चुके थे और इसके कनेक्शन बाकी हैं जो अभी कर रहे हैं तो इसकी तीन तारें हैं ये एक ही मतलब चलेगी कनेक्शन पे और इसके जो कनेक्शन हैं ये डेल्टा पे किए हुए हैं ये आपको ये इसके कनेक्शन करीब से भी दिखाते हैं देखें ये इस तरह जो पतरी अलग अलग लगी हुई है तो इसको डेल्टा कनेक्शन कहा जाता है और ये कनेक्शन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं और उसके बाद में जो मोटर के कनेक्शन हैं उससे पहले आपको ये बता दूँ इसके होल गलती से इस साइड पर आ चुके हैं और तारें जो है वो हमारी साइड पर हैं नीचे के चार बोल्ट हमने खोलने हैं और इसको चेंज करना है आपको भी दिखा रहे हैं कभी इस तरह का काम हो तो आप भी इस तरह इसके जो कनेक्शन प्लेट है इसको चेंज कर सकते हैं ये बोल्ट खोलने के बाद ये देखें इसको इस तरह घुमा देंगे तो जिस साइड पे केबलें हैं और उसी साइड पे ही हमारे जो होल हैं कनेक्शन प्लेट के वो आ जाएंगे तो इस तरह इसके जो कनेक्शन है ये करेंगे इसमें दो कनेक्शन हैं स्टार और डेल्टा ये एक स्टार पे चलने के लिए है तीन तारें ये स्टार पे चलाने के लिए हैं और दूसरी जो तीन तारें हैं ये जब लगेंगी तो इसको डेल्टा पे कन्वर्ट हो जाएगी तो इसके कनेक्शन कंप्लीट करते हैं कनेक्शन कंप्लीट करने के बाद फिर भी आपको दिखाते हैं कि स्टार और डेल्टा किस तरह काम करते हैं और इसकी तारें किस तरह लगाई जाती हैं और साथ साथ ये भी बताता चलूँ जब भी इसकी तारें वगैरह लगानी हो तो इसको बिल्कुल लेवल पे सीधे करके लगानी है बॉडी के साथ भी टच ना हो और आपस में जो कनेक्शन है वो भी थिम्बल वगैरह एक दूसरे के साथ टच ना हो क्योंकि बाद में फिर परेशानी का सबब बनते हैं तो इस तरह इसको फिर उसके बाद इसको टाइट भी सही से करना है लूजिंग रहेगी तो भी परेशानी का सबब बन सकते हैं इसी तरह दूसरी साइड के जो कनेक्शन हैं ये भी कम्प्लीट करते हैं सेम उसी तरह अभी आप देखते जाएंगे जो रेड वायर है रेड वायर के सामने रेड वायर लगानी है ब्लू वायर के साथ ब्लू लगानी है और येलो के साथ येलो लगानी है इसी तरह देखें आमने सामने एक ही कलर की तारें लगेंगी फिर इसका जो स्टार और डेल्टा के जो कनेक्शन है वो सही होंगे यहाँ पे देखें एक पाइप के अंदर जो तीन तारें आ रही हैं वो तीनों तारें एक साइड पे लगाई हैं और ये जो बड़ी तार है ये बॉडी के साथ अर्थ के लिए लगाई है ठीक है इसी तरह इसके कनेक्शन है नीचे ब्लू तार है ब्लू के सामने आप देखेंगे तो उसके सामने ब्लू लगी है येलो के सामने येलो और रेड के साथ रेड की तार लगी हुई है इसी तरह मतलब जो कलर है उसके सामने ही दूसरा कलर लगाना है पीछे जो कंट्रोल के अंदर ऑटोमेटिक स्टार और डेल्टा चेंज होता है उसके लिए कनेक्शन इसी हिसाब से ही किए जाते हैं ये देखें वी वन और वी टू ये एक लूप है मतलब एक पोल है और इसी तरह इसका जो दूसरा पोल है वो इस तरह है और तीसरा जो पोल है वो यहाँ से इस तरह बनता है तो इस तरह जो कनेक्शन है उसके ऊपर तारें इस तरह लगाई जाती हैं आखिर में जो कोबलन के को ऊपर का कवर है वो भी लगा के अपना काम कंप्लीट करते हैं और आखिर में जो पैनल बोर्ड की जो वेल्डिंग वगैरह वे है वो भी कंप्लीट करते हैं ये देखें लेवल के ऊपर रख के इसकी जो वेल्डिंग है लेवल के ऊपर ही करनी है कम्प्लीट हो चुकी है वेल्डिंग और लेवल भी देखें बिल्कुल अपने लेवल पर सही फिटिंग की गई है उसके बाद में बैटरी भी चेंज कर दी है और पुरानी बैटरी वहाँ पर डाल दी है और ये जो सोलो नाइट है इंजन को स्टॉप करने के लिए ये ख़राब हो चुका था तो जल्दी मैं इसको चेंज किया इसकी वीडियो नहीं बना सके बहरहाल इसको भी चेंज कर दिया है इसी तरह जो फायर फाइटिंग के काम है वो इसी तरह किए जाते हैं छोटे छोटे उसमें फ़ॉल्ट आए रहते हैं तो इसी तरह ये काम हमारे तकरीबन कंप्लीट हो चुके हैं आखिर में ये देखें ये बटन जो है ना ये बटन इसके ख़राब हैं ये काम नहीं कर रहे तो ये बटन भी हमने चेंज करने हैं बटन लेके आए हुए हैं ये देखें तीनों बटन हैं इसको जो लगाने का तरीका है ये भी आप इसी वीडियो में देख लेंगे तो ये तीन बटन हम लेके आ चुके हैं इसके साइड के अंदर ये स्क्रू लगे होते हैं ये देखें ऊपर और नीचे के स्क्रू है ये खोलने के बाद ये पुराने जो बटन है ये खोल के बाहर निकाल दें ये ऐसे लाक होता है घुमाएँगे तो लाख से वो निकल जाते हैं तो सबसे पहले इसके जो हेड है वो निकाल देंगे इस तरह इसके जो स्क्रू लूज़ करने के वजह देखें इस तरह लाक है जैसे इसको हल्का से ऐसे घुमाएंगे ये लाख इसमें फंस जाता है तो इतना सा ही काम होता है बाद में जो स्क्रू है वो जिसी जगह पे आपको एडजस्टमेंट है सीधा करके स्क्रू टाइट करेंगे तो बाद में इसकी फिटिंग बेहतरीन हो जाती है तो सबसे पहले जो नए स्विच हैं वो चेंज कर देते हैं लगा देते हैं बाद में उसकी जो फिटिंग है उसके जो स्क्रू हैं वो टाइट करेंगे आखिर में जो तारों का काम है वो करेंगे ये देखें इस तरह ऊपर नीचे टाइट करके जिस जगह पे एडजस्ट करना है तो ये बॉडी के साथ इसको पकड़ लेते हैं ये देखें बिल्कुल सही से फ़िटिंग हो चुकी है और आखिर में इसकी जो तारें वगैरह हैं वो चेंज करते जाते हैं जिस तरह दूसरे पुराने बटन से खोलते जाएंगे सेम उसी तरह ही नए बटन के अंदर लगाते जाएंगे ताकि चेंजिंग ना हो एक साइड ऑटो पे होती है एक साइड मैनुअल पे होती है तो तारें चेंज नहीं होनी चाहिए तो ये आप देखें हमारा जो कनेक्शन वगैरह है कम्प्लीट हो चुके हैं बटन चेंज हो चुके हैं अब आखिर में इसको चलाते हैं इस्टार्ट करते हैं इसके अंदर जो ब्रेकर वगैरह हैं सारे बंद किए हुए थे ऑन किए हैं क्योंकि थ्री फेज का काम है लाजमी सेफ्टी का खास ख्याल रखना है उसके बाद ही काम स्टार्ट करना है तो ये काम कंप्लीट हो चुका है सबसे पहले ये बटन ये डीज़ल इंजन का है तो इसी को ही पहले चलाते हैं तो ये स्टार्ट करती है देखें ऑटो पे स्टार्ट हो गया और ऑटो पे बंद भी हो गया और इसका जो प्रेशर है ये भी देखें प्रेशर भी उठा लिया उसके बाद बारी आती है मोटर की ये जो बटन है ये बड़ी मोटर का है थ्री फेस मोटर का तो इसको स्टार्ट इस करते हैं देखें जैसे इसको ऑन करेंगे ये भी मोटर चली है पहले स्टार पे फिर उसके बाद ऑटो पे डेल्टा पे हुई है ये देखें थ्री कॉन्ट्रेक्टर जो है ना वो लगे हुए हैं उसके बाद ये भी ऑटो पे बंद हो चुकी है ठीक है उसके बाद में ये जो की मोटर है छोटी मोटर जो इसको खड़े वाला पंप भी कहा जाता है इसको भी ऑन करते हैं देखें ये भी ऑटो पे बंद हो जाएगी तो इस तरह हमारा फायर फाइटिंग का जो काम है वो कम्प्लीट हो चुका है